हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है शत्रुघ्न और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप ये कंटेंट क्रिएटर हैं, इंस्टाग्राम या फेसबुक या यूट्यूब पे आप कॉमेडी या रोस्टिंग टाइप का वीडियो बनाते हैं, तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जब आप अपनी वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट यूज नहीं करते हैं तो आपकी वीडियो की जो क्वालिटी है बहुत ही बेकार होती है और आपकी वीडियो को लोग देखना पसंद नहीं करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो के लिए अच्छा और एट्रैक्टिव मतलब फनी साउंड इफेक्ट कहां से डाउनलोड करेंगे जो कि मतलब आप अपनी वीडियो में यूज कर सकें, वो भी नो कॉपीराइट के साथ। तो चलिए आज की इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। आपको फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आ जाना है। आने के बाद आपको क्या करना है कि मैं आपको 2-3 साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके रखा हूँ। सिंपली मैं आपको सबसे पहले साउंड इफेक्ट सुना देता हूँ। सिंपली मैं फाइल पे क्लिक करूंगा, ऑडियो पे जाऊंगा। ऑडियो पे जाने के बाद चलिए मैं 2-3 साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके रखा हूँ, तो मैं उसको आपको सुना देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कहाँ से डाउनलोड करना है। पकड़ मारो जो पकड़ पकड़ ले पहन के लौड़े रुक तेरी बहन ले मार। ये बड़ी अच्छी बात कही। तो दोस्तों, आप अपने वीडियो के लिए कुछ इस तरह का साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको अपने मोबाइल फोन में गूगल एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। गूगल एप्लीकेशन सबके मोबाइल फोन में होता है, सिंपली आप भी के मोबाइल फोन में होगा तो सिंपली आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है माई इंस्टेंट। जैसे कि मैं सर्च करके रखा हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, सर्च कर लेता हूँ और फिर आपको जैसा ही सर्च करते हैं तो आपको फर्स्ट में आपको देन भाई यहाँ पे देखने को मिल जाता है माई इंस्टेंट। तो पहली वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लाखों हजारों आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से ओपन करके एक आध दो आपको सुना देता हूँ। तो दोस्तों, आप यहाँ पे कुछ देख सकते हैं, इस तरह से फनी साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आप भी अपने मूड के हिसाब से भी यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे हिंदी फनी साउंड इफेक्ट यहाँ पे सर्च करूंगा और यहाँ से आपको कुछ दिखाऊंगा। चलिए यहाँ पे बहन चोद बैगन तेरी गाड़ मरी है गाड़ मरी। तो दोस्तों, यहाँ पे कुछ देख सकते हैं, आप अपने मूड के हिसाब से भी यहाँ पे डिफरेंट फन साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली इसे डाउनलोड करना बहुत ही इजी है। उसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे जो हेडलाइन नीचे देखने को मिल रही है, आपको सिंपली हेडलाइन पे क्लिक करना है और आपको कुछ इस तरह से देन भाई आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे 2-4। तो आपको सिंपली नीचे में स्क्रॉल करना है। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है डाउनलोड MP3। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका फनी साउंड जो इफेक्ट है आप गैलरी होगा आपके मोबाइल फोन में, जो फाइल या गैलरी होगा उसमें सेव हो जाएगा। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आप अपने वीडियो के लिए एक अच्छा फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी नो कॉपीराइट के साथ। तो आई होप, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को भी ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए नमस्ते, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।